अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस द कोऑर्डिनेशन एंड रिस्पांस चैप्टर वन ऑफ दिस सीक्वेंस। इन आवर लास्ट क्लास वी हैव डिस्कस्ड दैट द कोऑर्डिनेशन इज कीपिंग द ऑल बॉडी पार्ट्स ऑफ द बॉडी टुगेदर एंड द रिस्पांस द बॉडी गिव्स टू द एनवायरनमेंट is because of the stimulus, and the stimulus is basically the change in the environment. Okay, and our body is capable of feeling that change that happens around our body, and for this the body has receptors. Receptors are the sensory organs which are able to detect the changes in the environment, or we can say that they are able to detect the stimulus in the environment. Okay, these sensors actually work by the spatial sense of information which they send to the brain, which is known as nerve impulse. So the nerve impulse is actually an electrical signal that is passes from the sensors or the receptors through the nerve cells, which are known as neurons. Neurons are the nerve cells whose function is to pass the electrical signals throughout the body. These receptors, first of all, passes the information to the brain, and then from the brain, the motor neurons, the other types of neurons, it takes a response from the brain to the effectors, which is in the form of response, that how the body should behave in response to that certain stimulus. So we have discussed another thing, the central nervous system and the peripheral nervous system. So what is the central nervous system? Central nervous system is the brain and the spinal cord. And what is the peripheral nervous system? Peripheral nervous system is every other part of the nervous system that arises from the spinal cord and runs throughout the body. That is the nerves. We have discussed the voluntary action and involuntary action as well. The voluntary action is the action which is because of our own will, the conscious thought of us. And involuntary, the action completed without conscious thought, which is not in control of our will. The example of this is the heart beating, the movement of muscles of the intestinal tract. These are all because of unconscious thought, that we are not controlling it. Okay, now this is the structure of neuron. Before asking you what is the name of that neuron, first of all, I'm going to tell you the structure of neuron. Okay. This is the structure of neuron. You can see that basically this neuron has a cell body, and it contains all the sub organelles like the other cells. जैसे दूसरे cells के अंदर दूसरे ऑर्गेनल्स मौजूद होते हैं, लाइक न्यूक्लियस, साइटोप्लाज्म, सेल मेम्ब्रेन एक्सेट्रा एक्सेट्रा, वो सब इस सेल बॉडी के अंदर मौजूद है। यू कैन सी द न्यूक्लियस, ठीक है। अच्छा, जो इसके सेल मेम्ब्रेन होते हैं वो एक्सटेंडेड फॉर्म में होते हैं, जिसे डेंड्राइट्स कहते हैं। अब ये डेंड्राइट्स क्या होते हैं? ये डेंड्राइट्स एक्चुअली इनका कनेक्शन होते हैं दूसरे न्यूरॉन्स के साथ, ठीक है। और इस तरह से इनका जो ये कनेक्शन है, ये समवॉट कनेक्टेड नहीं होते कि हम कहेंगे इंटरकनेक्टेड है,
these dendrites lie very close to each other. And this spatial connection is known as synapse. ठीक है, फिर इसके बाद आप देख सकते हो कि एक लॉन्ग एक्सटेंशन है, ये लॉन्ग एक्सटेंशन कहलाती है एक्सॉन। ठीक है, ये एक्सॉन कवर होता है माइलिन शीथ से, माइलिन शीथ से। इस माइलिन शीथ का क्या फंक्शन होता है, दिस माइलिन शीथ इज ऑफ प्रोटेक्टिव इन नेचर विच प्रोटेक्ट्स द एक्सॉन because these axon are responsible for forming the nerves, basically the nerve bundle. jo nasen banti hain wo basically in axons ke through ban rahi hoti hain, theek hai, and this is also known as the white matter, the cell part, cell body of the neuron is known as the gray matter, while this axon part which forms the nerves is actually the white matter. ओके, इस माइलिन शीथ के दरमियान आप लोग देख सकते हो कि बीच में गैप्स हैं। ये जो गैप्स हैं ये कहलाते हैं नोड ऑफ रणवीर। दीज नोड आर ऑफ रणवीर आर एक्चुअली प्रेजेंट टू इम्प्रूव द वर्किंग ऑफ द एक्सॉन, दैट इम्प्रूव्स द वर्किंग ऑफ न्यूरॉन। ठीक है, फिर इसके बाद नर्व एंडिंग यानी कि इस एक्सॉन की एंडिंग हो रही है, वहां पर भी आप देख सकते हो कि एक्सटेंशंस हैं। इन एक्सटेंशंस के बाद ही दूसरा जो न्यूरॉन होता है उसके डेंड्राइट्स मौजूद होते हैं इतने करीब कि इनके दरमियान का कनेक्शन जो होता है वो कहलाता है साइनेप्स। साइनेप्स का मतलब ये होता है दे आर नॉट एक्चुअली कनेक्टेड टू ईच अदर बट लाई वेरी क्लोज टू ईच अदर। कि क्या होता है कि इनके कनेक्शन के थ्रू जो इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस होते हैं वो केमिकल्स के थ्रू एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक इंफॉर्मेशन लेके जाते हैं। ठीक है, फिर इसके बाद आप ये स्ट्रक्चर समझ आए। ये जो स्ट्रक्चर मैंने आपको दिखाया ये एक मोटर न्यूरॉन का स्ट्रक्चर है। ठीक है, फिर इसके साथ ही यहां पर देखिए ये मैं आपको स्ट्रक्चर दिखा रही हूं सेंसरी न्यूरॉन का। सेंसरी न्यूरॉन्स जो होते हैं ये रिसेप्टर्स के अंदर मौजूद होते हैं। ठीक है, और मोटो न्यूरॉन्स जो होते हैं इफेक्टर्स के अंदर मौजूद होते हैं। और फिर ये स्ट्रक्चर है रिले न्यूरॉन का। रिले न्यूरॉन्स जो होते हैं ये इंटर न्यूरॉन्स भी कहलाते हैं, और ये इंटर न्यूरॉन्स जो है ये बेसिकली स्पाइनल कॉर्ड्स में मौजूद होते हैं, स्पाइनल कॉर्ड के अंदर मौजूद होते हैं। ठीक है, सिर्फ इनके स्ट्रक्चर में फर्क है लेकिन इनका जो फंक्शन है वो तकरीबन एक ही जैसा है। बस काम क्या है, सेंसरी न्यूरॉन जो है वो लेके जा रहा है रिसेप्टर्स से ब्रेन तक, और मोटर न्यूरॉन्स जो है वो लेकर आ रहा है ब्रेन से इफेक्टर्स तक। ये देखिए एक फ्लो चार्ट मैं आपको दिखा रही हूँ फॉर द वर्किंग ऑफ रिसेप्टर्स एंड इफेक्टर्स। रिसेप्टर से गया नर्व इम्पल्स सेंसरी न्यूरॉन, सेंसरी न्यूरॉन से रिले न्यूरॉन है पहुंचा स्पाइनल कॉर्ड में, फिर उसके बाद वहां से वो ब्रेन पे चला गया, फिर ब्रेन से वापस स्पाइनल कॉर्ड में, और फिर मोटर न्यूरॉन और देन इफेक्टर्स। ठीक है, क्लियर दिख रहा है आपको? यस मिस। गुड, ये फ्लो चार्ट चाहे तो आप लोग बना भी सकते हैं। आई होप कि अब आप लोगों को स्ट्रक्चर समझ में आ गया होगा इसका। ठीक है, तो फिर हमने क्या क्या पार्ट्स देखे, एक न्यूरॉन के सेल बॉडी थी। सेल बॉडी इज सिमिलर टू द एनिमल सेल, इट कंटेन्स ऑल द सब ऑर्गेनल्स लाइक द सेल मेम्ब्रेन्स, न्यूक्लियस, साइटोप्लाज्म एंड अदर सब ऑर्गेनल्स लाइक माइटोकॉन्ड्रिया एक्सेट्रा, एवरीथिंग इज देयर इनसाइड द सेल बॉडी। द सेल मेम्ब्रेन हैज एक्सटेंशंस व्हिच आर नोन एज डेंड्राइट्स which is a part of the cell body, and then there is a one large extension which is known as axon,
and axon is covered or protected by the myelin sheath, which is a fatty insulation just like the cable wire. And then in the myelin sheath, there is a regular interval, which is known as node of Ranvier. This node of Ranvier is actually present to improve the function or improve the performance of axon. Okay, then at the end of the axon, there is nerve ending, which is meant to connect to the another neuron by a spatial connection known as synapses. I can see, show you the picture of synapse. Excuse me, miss. Synapse. Direction of the impulse. Yes, anybody is asking some question? Yes, Miss Alina is saying kindly enter her in the meeting. Why she is? Okay. Thank you. Okay, the direction of impulse. Always the direction of impulse in only one way. Okay, the direction of is always in one way. Okay, you can see the direction of impulse in one way, and then you can see the synapse. Nerve impulse is transmitted to another neuron. And you can see there is a narrow gap. There is a narrow gap between two neurons. And this spatial connection is known as synapse, that they are not actually connected to each other. They lie very close to each other. I hope that you people now have the idea of the synapse. The end of the two neurons have the neurotransmitter substance, so that these neurotransmitter substances or the chemicals, they transmit from one neuron to another neuron. Okay, and you know that there are millions of neurons performing the function of nerve, impulsion to the brain. So this is going on in all of these sensory or neurons, which transmits the transmits this chemical to the other neuron, and finally these neurons are capable to send the messages to the brain, and then the brain sends the messages to the affectors. Okay. Yes. Now you people can name the neuron. This is sensory neuron. Then this is Relay neuron, which is present in spinal cord. This is the connection between the relay and the relay neuron is the connection between the sensory and the motor neuron. Then this is motor neuron. Okay, I hope that you people understand the three types of neurons: the sensory neurons, the motor neuron, and the relay neuron. And I hope now you people understand what are sensory organs, the receptors. The sensory organs are those organs which receive the stimulus. The example of these receptors or sense organs are eye, that receives the sensation of vision, and then the tongue, that receives the sensation of taste,
So it means that the receptors, that the receptors are usually the organs which are able to receive the stimulus. ठीक है? Okay, the reflex arc. ओके हमने पढ़ा था वॉलंटरी एक्शन और इनवॉलंटरी एक्शन. अच्छा समटाइम्स ऐसा क्या ऐसा होता है कि अचानक से आप जैसे हम किसी गर्म चीज को हाथ लगा देते हैं तो क्या होता है, हम अचानक से अपने हाथ को पीछे कर लेते हैं. पीछे कर लेते हैं ऐसा क्यों करते हैं हम, क्योंकि एकदम से हमें वो जो बना होगा हम उससे तकलीफ में जा सकते हैं. तो ये एक इनवॉलंटरी एक्शन है जिसे रिफ्लेक्स आर्क कहते हैं. अगर मैं रिफ्लेक्स आर्क को डिस्क्राइब करूं डिटेल में तो आप देख सकते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल द स्टिमुलस इज डिटेक्टेड बाय अ रिसेप्टर. ठीक है, क्या होता है कि मैं स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ, वरना जब ये हम परफॉर्म होता है जब रिफ्लेक्स आर्क तो ये बड़ी तेजी से होता है, इसमें ऐसा नहीं है कि बहुत टाइम लग रहा होता है, माइक्रोसेकंड्स के भी मिली सेकंड्स के अंदर ये काम हो जाता है. स्टिमुलस डिटेक्टेड बाय द रिसेप्टर्स फर्स्ट ऑफ ऑल, देन इम्पल्स पास अलोंग द सेंसरी न्यूरॉन टू रिले न्यूरॉन्स इन द सेंट्रल नर्वस सिस्टम. इम्पल्सेस पास अलोंग मोटर न्यूरॉन टू अफेक्टर्स, अफेक्टर ब्रिंग्स अबाउट द रिस्पॉन्स. अगर ये पूरा स्टेप बाय स्टेप अगर ये पूरा सीक्वेंस देखें तो वो इस तरह से है. Reflex action, the rapid response to a stimulus by an effector. Synapse हम पढ़ चुके हैं. अच्छा इससे पहले मैं आपको reflex action को थोड़ा सा हम देख लेते हैं. आप लोग को आवाज आ रही है मेरी? Yes, ma'am. ओके रिफ्लेक्स आर्क आप देख सकते हो. फर्स्ट ऑफ ऑल रिफ्लेक्स एक्शन बाद में बताऊं. रिफ्लेक्स आर्क पाथवे ऑफ द नर्व फ्रॉम द रिसेप्टर टू द सेंट्रल नर्वस सिस्टम एंड देन टू द अफेक्टर्स. ये है इसका पाथवे. रिफ्लेक्स आर्क इज द पाथवे ऑफ द नर्व इम्पल्स. ठीक है, और फिर हमने बात की रिफ्लेक्स एक्शन की. रिफ्लेक्स एक्शन क्या है? सडन रिस्पॉन्स है किसी भी स्टिमुलस का. ठीक है, दोनों चीजें अलग अलग है. रिफ्लेक्स आर्क इज एक्चुअली द पाथवे ऑफ द नर्व इम्पल्स इन द बॉडी एंड द रिफ्लेक्स एक्शन इज द रिस्पॉन्स ऑफ द सडन रिस्पॉन्स ऑफ द बॉडी टू सर्टेन स्टिमुलस. आप देख सकते हो पहले हाथ से जो है, अगर जस्ट फॉर एग्जाम्पल अगर हमारे हाथ में कोई पिन चुभती है तो क्या होता है कि पिन चुभने के बाद एक पेन का सेंसेशन जो है वो सेंसरी न्यूरॉन्स लेकर जाते हैं स्पाइनल नर्व्स तक. फिर वहां से जब रिले न्यूरॉन्स तक ब्रेन मैसेज भेज देता है तो फिर उसके बाद वो अफेक्टर्स तक लेकर आते हैं मोटर न्यूरॉन्स. ठीक है, द पाथवे ऑफ द नर्व इम्पल्सेस फ्रॉम द रिसेप्टर्स to the effectors is known as reflex arc. ठीक है, फिर आता है reflex action. Reflex action is rapid response to a stimulus by an effectors. अब इसमें वो example थी, थोड़ी सी यहाँ पे गलती होगी actually screen sharing के इसमें के reflex action is actually the rapid response whenever you touch a hot surface. A sudden response is given by a body is to move your hand away from that hot object. This is known as the reflex action.
जिसमें कोई चीज अचानक चुप जाए, या आप अगर अचानक से एक चेयर पर बैठ रहे थे और अगर उस पर कोई चीज ऐसी रखी है जो नोकीली है तो आप अचानक से हल्का टच होते ही आप एकदम खड़े हो जाएंगे, ये भी रिफ्लेक्स एक्शन है। प्लस अगर आपने देखा होगा डॉक्टर्स नी के ऊपर जो है हैमर से बीट करके चेक करते हैं कि रिफ्लेक्स एक्शन आपके नर्व कंट्रोल कैसे हैं, दिस इज अ रिफ्लेक्स एक्शन कि अचानक से जर्क पड़ता है आपको, झटका पड़ता है घुटने में। फिर इसके साथ ही ब्लिंकिंग ऑफ आई कि अगर कोई अचानक से कोई कचरा वगैरह आपका दाखिल हो रहा होता है तो उस वो भी एग्जाम्पल रिफ्लेक्स एक्शन ही की है। साइनैप्स हम डिस्कस कर चुके, अ जंक्शन बिटवीन टू न्यूरॉन्स, और मैं इसके डायग्राम भी आपको दिखा चुकी हूँ। हम ये भी डिस्कस कर चुके हैं कि इम्पल्स रीचेस द एंड ऑफ द न्यूरॉन, वन न्यूरॉन, देन वेसिकल रिलीज न्यूरोट्रांसमीटर इनटू सिनेप्टिक गैप, दो न्यूरॉन्स के दरमियान जो बिल्कुल नैरो गैप होता है उसे कहते हैं सिनेप्टिक गैप, ठीक है। द न्यूरोट्रांसमीटर डिफ्यूजेस, न्यूरोट्रांसमीटर दैट इज द केमिकल विच इज पॉसिबल फॉर ट्रांसमिटिंग द नर्व इम्पल्स, diffuses across this gap to the next neuron. A new impulse is triggered in the next neuron. What is the purpose of synapses? Right, see, baat hai, purpose kya hai synapse ka? Yehi hai that the impulse travel in one direction only and to transmit the impulse. Acha, there are some drugs that can affect the synapses. Alcohol, heroin, nicotine. The drugs that cause abuses and that is responsible for making any person unconscious, and these are drugs which are responsible for it: alcohol, heroin, and nicotine, which will be inshallah discussed in detail in the drug abuse chapter. सेंस ऑर्गन्स पर पहले ही बता चुकी हूँ आप लोगों को कि सेंस ऑर्गन्स क्या होते हैं, ग्रुप ऑफ सेल्स दैट डिटेक्ट द चेंजेस इन द एनवायरनमेंट, और दीज आर नोन एज रिसेप्टर्स लाइक आई, टंग। अब आई के स्ट्रक्चर को इंशाल्लाह हम लोग अपने नेक्स्ट जो हमारा सेशन होगा उसमें डिस्कस करेंगे।